मेरे को 6 महीने पहले घुटने में चोट लगी थी गिरने से। तो मैंने डॉक्टर संयम चौरसिया जी से इलाज कराया अपना। तो उन्होंने मेरी MRI कराई, तो उसमें मेरा जो है कुशन फटा हुआ आया, कुशन में चोट लगी। और उसके बाद उन्होंने मेरा दूरबीन से एक्सरा किया, वो ऑपरेशन किया। और ऑपरेशन के बाद अभी मेरे को ठीक है। ऑपरेशन में क्या किया गया, आपको कुछ पता है? छेद करके मेरे जो है उन्होंने दूरबीन से ऑपरेशन किया, और उसमें मेरे को दिखाया कोटिंग फटी हुई दिखाई, उखड़ी हुई। अच्छा। तो और जो आपको दो दिक्कतें थी, जैसे मैंने आपको बताया था, एक कुशन फटा था और एक कोटिंग उखड़ी हुई थी। तो आपको मैंने दिखाया था कि आपके कुशन जो फटा हुआ है उसको मैंने काट के निकाल दिया है। साथ में आपकी कोटिंग जो उखड़ गई थी उसके लिए मैंने उसमें कुछ छेद करके कोटिंग को वापस बनाने का इंतज़ाम किया था। आपको दिखाया था ये सब? जी, मेरे को ये दिखाया था सब ऑपरेशन करने के दौरान। और हाँ, मेरे को अभी ठीक है। अभी कोई भी दर्द नहीं है आपको चलते टाइम? जी नहीं। आपको अच्छा लग रहा है? जी, आप अच्छा। संतुष्ट है मेरे ऑपरेशन से? जी हाँ, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा। लेट जाइए, आप लेट जाइए। ऐसे मोड़ने में कोई दर्द तो नहीं होता आपको? नहीं सर, कोई दर्द नहीं। ये जो है ना जोड़ के अंदर का हिस्सा है आपके, ठीक है? नॉर्मल जो कोटिंग होती है जोड़ के अंदर, जो जोड़ को स्मूथ चलाने के काम आती है, वो इस तरह की दिखती है, एकदम चिकनी, ठीक है? तो आपकी काफी जगहों से तो चिकनी है, जैसे इधर से अच्छी है, इधर भी अच्छी है, ठीक है? अभी देखिए कैसी है, इधर यहाँ पे कैसी है, ये कोटिंग खराब हो रही है यहाँ पे आपकी, ठीक है? वो खड़ रही है, तो इसको हम थोड़ा सा सही कर देते हैं। ये दर्द का कारण हो सकती है, ठीक है? इसे लगा पहले लगाया था जब भी प्रेशर लेगा। चल प्रेशर भी हो गया ना सर? This will form a clot later on. This is which surface? Tubular surface, tibial or Femoral medial femoral condyle. ठीक है? This is why this procedure is done. जैसे आप ये करते हो, starts releasing bone marrow there, and it forms a clot later on, and finally it forms a cartilage there.